हेलो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं रेलवे एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के बारे में जो 12/8/2022 को हुआ था। ठीक। और इसमें यार दिक्कत ये हो गई कि जो पहले सेट हुए हैं उनका कैंसिल हो गया। ठीक। तो इस वजह से यार अब फिर ये मामला थोड़ी और खींचेगा। लेकिन कहने का मतलब ये है कि फिर उसमें यार फिर दूसरे बच्चों को थोड़ी यार एडवांटेज मिल जाएगी कि हाँ यार टाइपिंग कैसे करने हैं, और फिर उनके पास होने के चांस मतलब बढ़ जाएंगे। मेरे हिसाब से उनके पास होने के चांस ज़्यादा बढ़ेंगे। जिनकी स्पीड मतलब कम थी वो शायद वो पास हो सकते हैं। कंपटीशन तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो कुछ लोग बोल रहे हैं कि यार जब कैंसिल हो रहा है तो सबका कैंसिल होना चाहिए। फिर यार उसमें फिर और भी दिक्कत है, जिनकी पहले से स्पीड बनी है फिर वो बोलेंगे यार फिर हम बार बार फिर एग्ज़ाम देने जाएँ। ठीक, ये भी दिक्कत है। तो इसमें यार शायद स्क्रोल का ही प्रॉब्लम था। तो यार ये पहले ही हो सकता था, जब गाइडलाइन पहले से जारी थी तो टीसीएस को ये बात समझनी चाहिए थी। अब जो भी यार एरर तो होगा जो भी हो। ठीक। तब कहने का मतलब यार अगर टाइपिंग जल्दी हो, कहने का मतलब अब 15 अगस्त के बाद ही होगा तो जल्दी हो जाना चाहिए। मेरे हिसाब से एक शिफ्ट है तो कभी भी करवा लो यार, वो तो जितना जल्दी होगा वो तो करवा ही लेंगे। लेकिन जल्दी हो तो और अच्छा, मतलब जितना जल्दी हो जाएगा मेरे हिसाब 20 तारीख से पहले और 15 तारीख के बाद हो जाना चाहिए। एक शिफ्ट है, कहीं पे भी एडजस्ट कर लो, कहीं पे भी एडजस्ट करके करवाया जा सकता है। अब देखते हैं यार ये क्या करते हैं। अगर 10 दिन फिर वो बोलता है ना कि 10 दिन पहले हम एग्ज़ाम सिटी देंगे, फिर तो ये इसमें अब दिक्कत ही हो जाएगी। अगर कैंसिल करना होगा तो अब देखते हैं क्या करते हैं क्या नहीं। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि कैंसिल सबका होना चाहिए जब हो रहा है तो, क्योंकि फिर उनको एडवांटेज मिल जाएगा ना टाइपिंग में। जो पास नहीं कर पा रहे थे अब पास कर पाएंगे। मेरे से यार मेरी स्पीड शायद 36.6 थी। मेरी 36.6 की स्पीड से मैंने मारे थे कितने 1831 के स्ट्रोक मैंने मारे। ठीक, 1831 के स्ट्रोक मैंने मारे थे। उसमें मेरे से गलती क्या हो गई थी, जैसे ऊपर नीचे दो है ना, तो ये मैंने शायद नीचे वाला ये वाली वर्ड मैंने यहाँ छाप दिया था ऊपर। तो मुझे यार ये मतलब जल्दी ही पता चल गया था कि हाँ एरर हो चुका है। फिर मैंने ये यहाँ लिखा था, मैंने इसको वहीं छोड़ दिया। फिर मैंने नीचे जो ये वाली नीचे वाली लाइन स्टार्ट हो रही थी, फिर मैंने इसको सही सही नीचे से टाइप करना शुरू कर दिया। अब देखते हैं यार इसको कितना एरर मानते हैं, एक एरर मानेंगे या 2 एरर मानेंगे, मतलब 4। इसमें अगर 4 वर्ड है तो 4 एरर माना जाएगा, और नहीं तो बोले हैं कि अगर 1 एरर मानेंगे तो देखते क्या होता है। टाइपिंग टेस्ट थोड़ी अब देखते हैं कैसे क्या होता है। अब रिज़ल्ट आने के बाद ही पता चलेगा किसकी कितनी एरर है कितनी नहीं। वहाँ पे तो यार हाथ जो पहली बार दे रहा है उसके हाथ तो काँप ही रहा था। मेरे तो खुद के हाथ बहुत ज़्यादा काँप रहे थे। मैंने किसी भी तरह से मतलब स्टार्टिंग के 2-3 मिनट तो मैंने बहुत आराम से किया। फिर लास्ट में सब कुछ अच्छा चलता गया। लास्ट के साथ सबसे थर्ड बार चेंज किया ना स्क्रॉल करके, वहाँ पे शायद 10 सामने सामने कहीं मिला था। उस चक्कर में मेरे से शायद थोड़ी सी मिस्टेक हुई थी। लेकिन मैंने देख के फिर अब इसको तो गलती हो गई तो सुधार तो सकते नहीं थे, तो फिर किसी तरह से मैंने इसको आगे जाके उसको मेकअप किया। फिर 1831 के पास गया तो देखते हैं अब कितना गलती, शायद 18 गलती होगा इसमें ना। 18.3 मतलब एरर मुझे माफ़ है, शायद इतने मुझे एरर माफ़ करेंगे। उसके बाद से फिर देखते हैं कितना हो सकता है। होप सबका बेस्ट जाए एग्ज़ाम। थैंक यू सो मच।